लाल भाई ये इस गाड़ी का क्या कर रहे हैं ऑडी का? ये भाई हमारे पास गाड़ी आई है एक A4 है, ये 2012-13 मॉडल। ठीक है। एक इसका पेपर मिक्स हुआ है अच्छा और दूसरा ये है 120 पास कर गया नीचे से। सही सही। ये हम इंजन फाइल निकाल के ये नहीं डाल रहे हैं। अच्छा ये इंजन डालना है आपने? ये हम पैसे लेके आए हैं। सही सही। और ये इंजन की तो काफ़ी हालत ख़राब हुई है। मैं कह रहा हूँ कि ये इंजन बिल्कुल डेड हो गया, इसलिए हम चेंज कर रहे हैं। सही सही हो गया।